ये है गुंजो का मेट्रो स्टेशन, गुंजो रेलवे स्टेशन का मेट्रो स्टेशन। और 3 मंजिल तो नीचे आ चुका हूँ, मतलब 3 एस्केलेटर नीचे आ चुका हूँ। और अभी देखेंगे कि और भी एस्केलेटर हैं या नहीं। ओह माय गॉड, 3 के बाद एक और एस्केलेटर आ गया। भाई कितना चलाओगे भाई, थक गए चल चल के। बिल्कुल ही पाताल में लेके जाएंगे ये तो। -4 लिखा है, तो मतलब ये आखिरी होगा।